हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं तुलसी प्लस पेडियाट्रिक सिरप के बारे में। दोस्तों, ये 60 ml के बोतल में आता है और इसका एमआरपी की बात करें तो इसका एमआरपी है ओनली 75 रुपीज़। ये आपको कोई भी मेडिकल स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएगा। ये बच्चे के लिए बहुत ही बढ़िया सिरप है। सर्दी जुकाम के लिए ये बच्चे में बहुत ही अच्छा काम करता है। सुबह 2 चम्मच, रात को 2 चम्मच भोजन करने के बाद ये सिरप को दिया जाता है और इसका 2-3 दिन के अंदर में बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलता है। ये 1-2 साल का बच्चे ये सिरप को ले सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। आई होप कि आपको ये छोटी सी जानकारी अच्छा लगा हो। अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।